नमस्कार साथियों, आज का ब्लॉग होगा हमारा गढ़शंकर रोड नवांशहर। और बड़े भाई अभी हम हैं मेहंदीपुर अड्डा में, तो गढ़शंकर रोड आ गए हैं मेन रोड। अभी हम दिखाएंगे किरण टायर सर्विस का दुकान और टायर भी दिखाऊंगा बड़े बड़े। ये आ जाते हैं महिंद्रा ट्रैक्टर, आ गए हैं गाड़ी, तो हम गाड़ी में बैठ गए हैं। आप सभी को एक ट्रैक्टर चाहिए पुराना तो मिल जाएगा किरण टायर सर्विस के दुकान में। आइए टायर खरीदिए सस्ते दामों में। आ गए हैं ब्रिज के पास, सीधा अमृतसर जाते हैं। इधर को नवांशहर जाते हैं, ये इधर को चंडीगढ़ मोहाली पटियाला चले जाते हैं। अभी हम किरण टायर सर्विस की दुकान पहुंचने वाला हूं, बने रहिएगा। आप सभी आने का प्रयास करें किरण टायर सर्विस की दुकान में। सभी कंपनी का टायर मिलेगा, लायंस, गुडियर, एमआरएफ, सीएट, अपोलो, सभी कंपनी का सस्ते दामों में। पूरे पंजाब से सस्ता होगा किरण टायर सर्विस के दुकान में। और आप सभी को क्रेन हाइड्रा चाहिए किराए भाड़े पे, यहाँ गोरख की क्रेन है, आके ले सकते हो किराए भाड़े पे। लो वीर जी, हम पहुंच गए हैं किरण टायर सर्विस की दुकान पे। यहाँ पे पहुंच गया है एक ट्रैक्टर, एक ट्राली, देखिएगा किरण टायर सर्विस योकोमा। काट दो। खुल रहा है दुकान खुलने का समय है अभी 9:15 सुबह का। 10 बजे रात तक खुला रहता है किरण टायर सर्विस का दुकान। अभी हम दिखाएंगे आप सभी को टायर, इंडिया का नंबर 1 टायर यहाँ ही मिलेगा किरण टायर सर्विस की दुकान में। और रिम, प्लेट, कड़ा सब कुछ मिलेगा। सारे वर्कर आ चुके हैं और दुकान खुल रहा है। इधर गाड़ी साफ सफाई हो रही है। लो वीर जी, हम दिखा रहे हैं अब टायर आप सभी को। वीडियो जब भी देखें पूरा देखें, सभी मज़ा आता है टायर ब्लॉग वीडियो देखने में। सिंपल मतलब 40 बड़ा देता है। यहाँ पर नया पुराना टायर सभी कंपनी का मिलता है किरण टायर सर्विस की दुकान में। गढ़शंकर रोड नवांशहर, दुकान का नाम किरण टायर सर्विस। और लोकेशन भी निकाल के आप सभी आ सकते हैं। दुकान में मिलेगा टायर सभी कंपनी का, सभी डिजाइन में, छोटे छोटे टायर से लेकर बड़े बड़े टायर तक मिलेगा।